You snore like a tractor. मेरे को बहुत लोगों ने वॉइस नोट भेजा है, मतलब आफ्टर स्पेंड नाइट विद बहुत लोगों ने कैसे पता चला कि उनको बहुत लोग वो बता रही है कि लॉट ऑफ पीपल सेंड हर वॉइस नोट्स आफ्टर स्पेंडिंग अ नाइट विद यू. नहीं हाँ Situationship पे आपने कुछ बोला था नहीं ना? बॉयफ्रेंड है तो were you ever in a situationship? लोड्स ऑफ देम. Loads of दैट्स them. व्हाई इतने सारे वो वॉइस नोट्स आए ना, स्नोरिंग का पता चला, क्योंकि अगले दिन तो मिलते नहीं थे, बस वॉइस नोट्स आते थे. Now, if you're searching for someone, what is the kind of type that you would want them to be? तो जैसे कहा, थोड़ी सी पागल हूँ, जो मुझे झेल ले, जो मेरी बातें मुझे चुप ना कराए, और मेरी जितनी भी घटिया कविता हो सुन ले और उस पर भी बोले वाह क्या कविता थी. बड़ा ये मुश्किल, लॉन्ग मुश्किल लाइफ है सिंगल वाला। रहने वाले हो. आप तो बहुत